भाई रियलमी ने लॉन्च कर दिया है रियलमी नार्जो 18 5G। उसमें आपको 6GB प्लस 12GB दी गई है। उसमें साथ ही आपको 6000 की बैटरी बैकअप आपको मिल जाएंगी और 120 हर्ट्ज डिस्प्ले दिया गया है। उसमें आपको बहुत सारे AI के फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे और ये मोबाइल आपको वाटरप्रूफ भी मिल जाएगा। उसके साथ ही इस मोबाइल पर आपको 4 इयर्स की वारंटी भी दी गई है। हमारे चैनल पर नए हो तो हमें फॉलो ज़रूर कर लेना और मोबाइल्स के अपडेट के लिए।